नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पुष्पेंद्र कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, हमारे कई पेशेंटों ने यही पूछा है कि सर क्या होम्योपैथी में एंटी एलर्जिक की तरह काम करने वाली कोई मेडिसिन नहीं आती जिसको लें और तुरंत आराम मिल जाए। हमारी जो छींकें आ रही हैं, नेजल डिस्चार्ज हो रहा है, लगता है कि अब हमें एंटी एलर्जिक या कोई भी एंटीबायोटिक मेडिसिन खाने की ज़रूरत पड़ रही है, उसके बगैर काम नहीं चलेगा। तो ऐसी ही होम्योपैथिक एक मेडिसिन जो आपको लगातार छींकें आ रही हो, नेजल डिस्चार्ज आ रहा हो और आँखों में आंसू या आँखों में पानी जैसा लग रहा हो, जी हाँ दोस्तों, ऐसी मेडिसिन जो लेते ही 2 मिनट बाद आपको इस समस्या से निजात दिला दे। भयंकर तरीके से जो छींकें आ रही थी, नेजल डिस्चार्ज आ रहा था, हाथों हाथ यानी कि मेडिसिन लेने के 2 मिनट बाद थम जाए। एंटी एलर्जिक की तरह होम्योपैथिक मेडिसिन्स भी काम करती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ केवल एंटीबायोटिक या एंटी एलर्जिक ही एकदम से किसी चीज़ में आराम दे सकें। दोस्तों, छींकें आ रही हों, नाक से पानी यानी डिस्चार्ज आ रहा हो, लगातार छींकें आ रही हों, आप परेशान हो गए छींक छींक के, ऐसी कंडीशन में अर्स आयोड 1 mg की सिंगल डोज 2 से 5 बूंदें ऑन टंग आप डाल लीजिए। एक दफ़ा ही लेनी है, रिपीट नहीं करनी। मेडिसिन लेने के 2 मिनट बाद आपकी जो भयंकर तरीके से छींकें आ रही थी, डिस्चार्ज आ रहा था, जो परेशानी आप महसूस कर रहे थे वो एकदम से थम जाएगी और काफ़ी समय तक यानी कि कई दिनों तक शायद ये प्रॉब्लम आपको रिपीट ही ना हो सके तो सही भी हो जाए। एंटी एलर्जिक या एंटीबायोटिक की तरह ये काम करती है, हाथों हाथ रिजल्ट्स दिखाती है, लेकिन रिपीट नहीं करना है और 10 साल से छोटे बच्चे को अर्स आयोड 1 mg में नहीं देना है। ये मेरी स्पेशली आपसे निवेदन है। 10 साल से बड़े हैं, अर्स आयोड 1 mg में आप सिंगल डोज दे सकते हैं। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।